सोया हुआ था। फिर उतने के बाद धमाका हुआ। धमाका होने के बाद मैं पूरा दब गया। मैं सोया हुआ था सर, ऊपर की मंजिल में जो पुराना मकान उसमें सोया था। मैं चिल्लाया, बहुत जोर जोर से चिल्लाया, तब लोग आके मेरे को निकाला। राम सिंह जी, जब ये हादसा हुआ तब कहाँ थे आप, कैसे बचे? मैं सोया हुआ था सर, कहाँ पे? ऊपर की मंजिल में जो मंदिर। पुराना मकान उसमें सोया था। मंदिर में? हाँ जी, मंदिर के बगल में जी। मकान, पुराना मकान था, उसमें था सर। तो अभी क्या हुआ था फिर, क्या कैसे आप? सोया हुआ था। फिर उतने के बाद धमाका हुआ। हम्म, धमाका होने के बाद मैं पूरा दब गया। दबने के बाद मैंने आवाज मारी, लोग आए, मेरे को निकाला। तो आप दबे हुए थे उसमें? दबा हुआ था सर। तो आपको निकाल लिया लोगों ने? लोगों ने निकाला। तो उसके बाद ये सारी बिल्डिंग नीचे चली गई कैसे आपके सामने? वो ऊपर से मलवा पैर आया, बस दोबारा? उसने, हाँ जी, दोबारा से? वो ले गया सर नीचे को। तो आप बच गए तब? हाँ जी। तो अभी आप ठीक हैं क्या? कुछ दर्द है क्या? दर्द है बाबू, ये पूरा दर्द है। सरकार की तरफ से कोई मदद की गई है आपकी? नहीं? नहीं, कुछ नहीं सर। चाहते हो आप मदद कुछ करना? मदद तो चाहिए सर। जो पैसा रागने को दिया हुआ था, पंडित जी को 28,000, सूट केस में 22,000 था, बैग में 1,000 था, वो सब लापत हो गया सर। तो सरकार से मदद चाहते हैं आप? हाँ जी। तो जब लोगों ने बचाया आपको तब आपको होश था कि दबे हुए हैं? और हाँ जी, हाँ जी, मैं चिल्लाया, बहुत जोर जोर से चिल्लाया, तब लोग आके मेरे को निकाला। तो आप अकेले ही वहां से बचे हो, बाकी सब जो थे वो मलबे में चले गए? हाँ जी, मलबा में निकल गया है वो। आप अकेले ही? ये कले ऊपर की मंजिल में था। इसलिए जब पैर पड़ा, वो सारा मंजिल बैठ गया, मैं फिर दब गया, पूरा दबा हुआ था सर। लोगों ने? हाँ जी, निकाल लिया।